नमस्कार दोस्तों, ये है सस्ता और जुगाड़ वाला वॉशिंग मशीन जिसमें ये भाई अपने कपड़े को डालकर ऊपर से वॉशिंग पाउडर डाल देता है। अब ये भाई साइकिल पर चढ़कर पैंडल को घुमाने लगता है। जैसे जैसे ये भाई पैंडल घुमाएगा वैसे वैसे ये अपना जुगाड़ वाला वॉशिंग मशीन भी घूमेगा। आप देख सकते हो कपड़े से किस प्रकार का झाग निकल रहा है। उसके बाद कपड़े को इस वाले जुगाड़ में लाया जाएगा जहाँ पे कपड़े को ड्रायर किया जाएगा। अब ये भाई रस्सी घुमाएगा और रस्सी के सहारे इस भाई का ड्रायर घूमेगा। दोस्तों थोड़ी देर इसको घुमाने के बाद कपड़ा अपना ड्रायर हो गया है। अब इसे थोड़ी देर के लिए धूप में फैलाना पड़ेगा ताकि ये परफेक्ट तरीके से सूख सके।